नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा। आप देख रहे हैं मेडिसिन किंग। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करेंगे कफ टेक सिरप के बारे में, कफ टेक डीएक्स सिरप के बारे में। इसके क्या बेनिफिट्स हैं और क्या यूजेस हैं उसके बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आप एडवेंचर वीडियोस देखना पसंद करते हैं, जैसे कि धार्मिक स्थल, पब्लिक प्लेस या ऐतिहासिक जगह या टूरिस्ट ब्लॉग्स या ट्रैवलिंग ब्लॉग्स, ऐसी वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो हमारे नए चैनल बुंदेली ब्लॉग्स को करिएगा सब्सक्राइब। साथ में दबाइएगा बेल आइकन को, क्योंकि जो वीडियो मैं अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको पहुँचे। तो यहाँ पर बात करेंगे भाई कफ टेक सिरप के बारे में। तो यहाँ पर कफ टेक सिरप के इस्तेमाल क्या है उसके बारे में पहले जान लेते हैं। दोस्तों, इस्तेमाल ये हो सकते हैं, अगर आपको ड्राई कफ है, सूखी खांसी आती है, तो उसके लिए बहुत ही गुड रिजल्ट है इसका। दोस्तों, किसी प्रकार की भी सूखी खांसी आती हो आपको, तो उसमें बहुत ही जल्दी राहत मिलने वाली है अगर आप सिरप को लेते हैं। और इसके इस्तेमाल हैं, जैसे कि बहती नाक या बार बार छींके आना, या आपको जुकाम है या खांसी होती है बार बार, तो उस प्रकार में जुखाम के साथ साथ, तो उस कंडीशन में आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके इस्तेमाल जैसे कि जलती आँखें, आँखों में बार बार पानी आना या खुजली होना, तो इस प्रकार की कंडीशन में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे इसके कौन सी कफ में लें या ना लें। तो भाई आप ड्राई कफ में लें इसको। सूखी खांसी जिनको लगातार आती है, काली खांसी जैसे कि रात को आती ही रहती है बार बार, सुबह भी आती है, दोपहर को भी आती है, तो उस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जिनको चेस्ट इन्फेक्शन वाली खांसी है, कफ लेके खांसी आती है, बहुत ज़्यादा कफ आता है खांसी में, बलगम आता है, तो उस कंडीशन में बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। उसके लिए दोस्तों एस्कॉरिल जैसे कि टर्बुटालिन, सल्बुटामोल, उस कंटेंट का सिरप बहुत ही बेस्ट रहता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे इसके कंपनी के बारे में और कंटेंट के बारे में। तो कंटेंट आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, डेक्सोमिथारफोम और हाइड्रो ब्रोमाइड, क्लोर फेनिरामाइन, मेलिट फेनिरामाइन, SC, इसमें कंटेंट है दोस्तों। तो यहाँ पर आप कंटेंट पढ़ सकते हैं और यहाँ पर मिलीग्राम भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर कंपनी के बारे में हम जानेंगे। तो मेडिटेक इस प्रोडक्ट को बनाती है और दोस्तों ये जेनरिक प्रोडक्ट है। अगर आपको मार्केट में नहीं मिलता तो इसकी जगह आप ले सकते हैं स्कोरिल डी या फिर रेस्कफ DX, सिप्ला का आता है। बहुत सी कंपनीज़ के आते हैं दोस्तों, वो ख़रीद सकते हैं आप। तो यहाँ पर हम डोजेस की बात करेंगे तो अडल्ट ले सकते हैं दोस्तों 10-10 ml 3 बार भी ले सकते हैं, 2 बार सुबह शाम खाना खाने के बाद। इनको ये कफ सूखी खांसी आती है, सुबह शाम 10-10 ml लें तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया है सिरप का। तो यहाँ पर साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे तो साइड इफ़ेक्ट दोस्तों निंद्रा आ सकती है, थोड़ी नींद आ सकती है, शरीर ढीला ढीला लग सकता है और चलने में सुस्ती महसूस हो सकती है। तो इस प्रकार के आपको साइड इफ़ेक्ट देख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आपको? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर ठोकिएगा। धन्यवाद।